क्या है उसको तो घर पर लेके तो बच्चे जा रहे जाते हैं। हाँ तेल लगाए तो लगे रहे 4 बजे रहता है तो टिकट उड़े रहा बेकार में ना होगा मुझे ना वो तो रख ली जाना आप क्या ये रेट तो भाई मार लगते करती हो 140 ना फिर भाई आज गाड़ी करेगी यार 2 एकड़ को माल आयो 2-3 घटिया है 2-3 घटिया है बालाजी की है बालाजी की पीर तोड़ दो तुरंत भरण होगा कोणी नानू का जब बस तो फिर दिक्कत कितना होगी तो ऊपर लो जब भीड़ माच रही हो ना अच्छी और जित तो ले भकन तो अच्छा लगो को 50-60 गाड़ी कटी एक दो गाड़ी तू भर ले जाते क्योंकि भी जड़ी पड़ जाए 10 मिनट में अरे खत चलना है गाड़ियाँ में यार